दोस्तों, क्या दुनिया में कोई ऐसी भी ग्लास बनी है जिसको गोल घुमाने पर कोल्ड ड्रिंक नहीं गिरती है? लेकिन दोस्तों, इस लड़के को इस वीडियो और इस ग्लास पर जरा भी यकीन नहीं होता है। इसलिए ये लड़का भी ग्लास और कोल्ड ड्रिंक को ऑनलाइन ऑर्डर कर देता है और कुछ दिन बाद पार्सल भी सही सलामत आ जाता है। फिर ग्लास की अच्छे से अनबॉक्सिंग कर लेता है। लेकिन दोस्तों देखना, अब ये है कि इस ग्लास को घुमाने पर कोल्ड ड्रिंक नीचे गिरेगी या नहीं। उसे देखने से पहले भगवान श्री राम को पसंद करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय श्री राम लिख देना। आखिर दोस्तों, इस ग्लास से भी कोल्ड ड्रिंक नीचे नहीं गिरा।